दोस्तों आप लोगों ने कभी ना कभी तो उबर से कैब बुक किया होगा। इंडिया और पाकिस्तान में तो हम सिर्फ कैब ही बुक करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है दुबई में हम उबर से हेलीकॉप्टर भी बुक कर सकते हैं। तो आप कभी भी दुबई जा रहे हैं तो ये सस्ती राइड तो हेलीकॉप्टर बुक कर लेना। दोस्तों ये बिल्कुल सच बात है, दुबई में हेलीकॉप्टर भी बुक कर सकते हैं उबर से। तो बिल्कुल सेम है जैसे आप कैब बुक करते हैं, और बुक करने पर कैब आपको खुद लेने आएगी और वो खुद आपको हेलीपैड तक पहुंचा देगी। वहां पहुंचकर आप हेलीकॉप्टर की राइड ले पाएंगे और उसके लिए आपको अपनी करेंसी के हिसाब से 10 से 12 हज़ार तक खर्च आ सकता है। और ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें।